हेलो फ्रेंड, वेलकम बैक टू माय चैनल टेक अमित। इस वीडियो में आज हम लोग देखेंगे खुद से कैसे एक पीसी हम लोग अपना घर में बिल्ड कर सकते हैं। तो ये वीडियो का अंत तक देखिए, सारा डाउट आप लोगों का क्लियर हो जाएगा। देखिए, ये मैंने एक जेब्रॉनिक्स का कैबिनेट लिए, एक आईबॉल का एसएमपीएस लिए, और ये एसएमपीएस हमेशा मतलब ठीक ठाक कंपनी का लेना है। कूलर मास्टर होने से और अच्छा है, पर मैंने आईबॉल लिए हैं। इसमें फ्रंटेक देखिए H110, ये 5th 6th 7th जनरेशन प्रोसेसर सपोर्ट करता है। मेरा प्रोसेसर है 6th जनरेशन, Core i5 6th जनरेशन प्रोसेसर हम लिए हैं। इसमें देखिए CPU स्पेसिफिकेशन 6, 7, 8 जनरेशन तक सपोर्ट करता है। इसका DDR4 रैम और रैम का FSB देखिए 1600 FSB, 1866 FSB, 2133 एंड 2400 मेगाहर्ट्ज का ये आपका रैम लग जाएगा। ये मेरा फ़ैन है, मदरबोर्ड जो प्रोसेसर का फ़ैन। ये SSD जेब्रॉनिक्स का 128 GB SSD, ये रैम है आपका 8 GB DDR4 रैम। तो चलिए इसको पहले कैबिनेट को बॉक्स के निकालते हैं। ये मैंने निकाल लिया कैबिनेट। पहले यहाँ पे कैबिनेट का सारा स्क्रू जो फिटिंग होगा, मदरबोर्ड वगैरह, मदरबोर्ड, हार्ड डिस्क, सारा स्क्रू कैबिनेट के साथ दिया जाता है। तो इसको पहले निकाल लीजिए। देखिए इसमें सारा स्क्रू है, इसको निकाल लीजिए बढ़िया से। अब कैबिनेट का ये जो ढक्कन है इसको खोल लीजिए। खोलने के बाद इसका साथ ये जो वायर है ये आपका ऑडियो, USB और फ्रंट कैनल पावर ऑन ऑफ का है। ये Core i5 6th जनरेशन प्रोसेसर हमने लिए। ये नया मदरबोर्ड के साथ आपको एक ऐसे ये SATA केबल, ये बैक पैनल। चलिए खोलते हैं। पहले ये है बैक पैनल, ये कैबिनेट का पीछे लगेगा। कैबिनेट का बैक पैनल है, ये मदरबोर्ड का बैक पैनल है। ये कैबिनेट के पीछे, यहाँ पे आप इसको ऐसे करके यहाँ पे बैठा दीजिए। ठीक से बैठा है कि नहीं पहले देख लीजिए। इसी के ऊपर, इसी के नीचे आप मदरबोर्ड भी बैठाएंगे। वीडियो तक अंत तक देखिए, पूरा डाउट आप लोगों का क्लियर हो जाएगा ये मदरबोर्ड कैसे असेंबल होते हैं। तो पहले जो ये देखिए जो स्क्रू है, थोड़ा लंबा स्क्रू है। ये बोर्ड से मदरबोर्ड, कैबिनेट से मदरबोर्ड ना सट जाए उसके लिए है। तो पहले देख लीजिए कहाँ कहाँ इसका बैठने का जगह है। एक बार देख लीजिए कि मदरबोर्ड सही से फिट हो रहा है कि नहीं। अब ये स्क्रू सारा इसके ऊपर लगा दीजिए, नट। चारों कोना में चारों लगा दीजिए। ये है प्रोसेसर। प्रोसेसर मेन है, ये प्रोसेसर बैठाना है मदरबोर्ड में, प्रोसेसर बैठाना है। पहले प्रोसेसर खोलते हैं। प्रोसेसर में देखिए दो साइड में ये Core i5 6th जनरेशन प्रोसेसर है। ये प्रोसेसर है। ये प्रोसेसर को देखिए, इसका जो बोर्ड है, बोर्ड में पहले से इसको एक कवर रहता है। कहा है उसका पिन में कुछ प्रॉब्लम ना है, इसलिए आप प्रोसेसर कैसे बैठाएंगे बोर्ड में। देखिए ये दो साइड में इसका दोनों तरफ थोड़ा कटा हुआ है। ये हिसाब से ही बोर्ड में बैठेगा प्रोसेसर। गलत तरीके से बैठा देने से पिन में कुछ छेड़छाड़ होने से ये बोर्ड ख़राब हो सकता है। तो ये ध्यान से करना है, यही मेन बात है। ये ध्यान से देख लीजिए, बार बार देख लीजिए कि ठीक है कि नहीं। इसका जो साइड है प्रोसेसर में देखिए, ये ऐसे करके आप उसको बैठा दीजिए। घाट से घाट लग गया, आप प्रोसेसर का जो इसको आप ऐसे करके प्रेस करके लगा दीजिए। आपका प्रोसेसर मदरबोर्ड में असेंबल हो गया। अब क्या करना है देखिए, अब ये फैन हमको प्रोसेसर के ऊपर लगाना है। ये इसमें देखिए लिक्विड है, ये इसमें प्रोसेसर के ऊपर लगाना है, हीट सिंक। ये फैन का चारों तरफ लगा दीजिए। इसको लगा के इसको थोड़ा सा चारों तरफ घुमा दीजिए। ये हो गया।
अब फैन बैठाना है। पोजीशन लगाने के बाद ये फैन को बैठाने का एक तरीका होता है, यही देख लीजिए ठीक से फ़ैन कैसे बैठते हैं। फ़ैन का पहले इशारा कर लीजिए ठीक ठाक, उसको पिन उठा लीजिए। आप देखिए कैसे उठाइए फ़ैन को, जहाँ जहाँ है इसका उस हिसाब से इसको करके इसका पिन को लॉक करना है। पहले प्रेस कीजिएगा, प्रेस करने से ये सब जगह लग गया ठीक से। अब इसको प्रेस करके इसको अंदर की तरफ प्रेस करना है बोर्ड में। देखिए ऐसे प्रेस कीजिएगा, जैसे प्रेस कीजिए सुंदर सा एक आवाज़ आएगा जिससे आपको मालूम चलेगा कि ये ठीक से प्रेस हो गया। आप पीछे देख लीजिएगा ये ठीक से प्रेस हुआ कि नहीं, तब उसका जो प्लास्टिक रहता है वो निकला हुआ रहता है। ये हो गया आपका मदरबोर्ड में। और इसका ये प्रोसेसर का जो फ़ैन है, ये फ़ैन भी यहाँ पे देखिएगा CPU फ़ैन बोल के रहेगा। 3 ठो पिन, 4 ठो पिन है, सॉरी ये 4 ठो पिन, यहाँ पे 4 ठो पिन है, वो 4 ठो पिन में ये लग जाएगा। ये हम लोग का प्रोसेसर भी लग गया और फ़ैन भी लग गया। थोड़ा घुमा कर देख लीजिएगा हाथ से। कभी कभी क्या होता है, हम लोग नया फ़ैन खरीद के लाते हैं मगर वो कुछ जाम रहता है, उसके वजह से बहुत प्रॉब्लम होता है। तो पहले ही देख लीजिएगा फ़ैन फ्री है कि नहीं। आप क्या करना है, मदरबोर्ड को उसमें बैठा के, जैसे हम लोग बैक पैनल लगाए थे और उसमें जो स्क्रू भी डाले थे, अब इसको मदरबोर्ड को वहाँ पे लगा के उस स्क्रू का ऊपर ये जो स्क्रू है इससे टाइट कर देना है। चारों तरफ बढ़िया से टाइट कर लीजिएगा। देखिए मेरा 8 GB रैम है, DDR4। याद रखिएगा बोर्ड के हिसाब से रैम लीजिएगा। 110 मदरबोर्ड ये DDR4 रैम ही सपोर्ट करता है। मैंने एक DDR4 रैम लगा दिए, 8 GB 8 GB DDR4 2 रैम लगा दिए। अब इसे PS खोलते चलिए। ये मेरा 800 वाट का SMPS है। 400 वाट का SMPS में काम हो जाता है, पर मैंने थोड़ा बढ़िया लिया। SMPS को सही से बैठाइए। देखिए SMPS का जो उसमें जो स्क्रू से टाइट होगा वो घाट से मिलना चाहिए। अब इसको आप बैठा के टाइट कर दीजिए। SMPS मदरबोर्ड में कैसे लगता है इसका ऊपर मैंने एक दूसरा वीडियो भी डाले हैं, तो अगर SMPS कैसे चेक करना है वो वीडियो अगर आपको देखना है तो आपका नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका भी लिंक मैंने दे दिया हूँ, देख सकते हैं। यह है 24 पिन, ये मदरबोर्ड का पावर है। ये आपको इधर 24 पिन ATX वाला पोर्शन में डाल देना है। यार ये हो गया प्रोसेसर का जो पावर है, ये है प्रोसेसर का पावर। अब चलिए SSD तो लगा लेते हैं पहले कैबिनेट का साथ। घाट से घाट मिला के करना है। ये सेट करके देख लीजिएगा कहाँ पे आ रहा है, फिर इसको टाइट कर देना। बहुत ही आसान है। या आपको कुछ भी असुविधा हो रहा है इसमें असेंबल करने में, तो वो भी आप कमेंट में जाकर लिख सकते हैं। ये जो भी प्रॉब्लम होगा आप लोगों का वो मैंने कमेंट में आपको हल करने का कोशिश करूँगा। देखिए इसमें सारा USB है, ऑडियो भी है। तो ये मेरा जो केबल है, देखिए इसमें आपका, देखिए ये है हम लोग का फ्रंट पैनल का केबल। इसमें क्या क्या देखिए, पावर है,
रीसेट है, हार्ड डिस्क एलईडी है और एलईडी प्लेन एलईडी। इसका जो प्रेजेंटेशन है ये आप यहाँ पे आप लोग को दिखा है, थोड़ा देख लीजिए इसका प्रेजेंटेशन कैसे ये इससे कनेक्ट होता है मदरबोर्ड का साथ। चलिए प्रेजेंटेशन में जैसे देखने को मिला है आप लोगों को, उसी से इसको कनेक्ट करते हैं। जो जिसमें जो पैनल है उसका जो फर्स्ट पिन है वो पिन छोड़ के जो 2 पिन है उसी में पावर वायर उसमें कनेक्ट होगा। उसका पावर वायर का एकदम अपोजिट में आपका रीसेट कनेक्ट होगा। रीसेट को लगाना है, रीसेट वायर को पावर का साइड में लगाना है। स्विच को इसको लगा दिए इधर, कनेक्शन को इसका यहाँ होगा और उसके बाद आपका ये हो गया ये हो गया हार्ड डिस्क एलईडी। हार्ड डिस्क जो काम करेगा उसका एलईडी जलेगा। तो हार्ड डिस्क एलईडी का देखिए एक प्लस एक माइनस रहेगा। प्लस बाहर की तरफ रहेगा और माइनस अंदर की तरफ रहेगा। माइनस आपका रीस्टार्ट स्विच से सटा हुआ रहेगा और प्लस बाहर तरफ रहेगा। तो उसी हिसाब से आप कीजिएगा, तभी आपको ये हार्ड डिस्क का लाइट जलते हुए दिखेगा मशीन चलने का टाइम। देखिए इसको हम लगा दिए। ये जो है आपका ऑडियो आपको कहाँ लगेगा? ऑडियो आपका लगेगा इधर। ऑडियो आप वहाँ पे लिखा हुआ रहेगा बोर्ड में कि ऑडियो है। तो उसका जैसा कनेक्शन है, जैसा उसका घाट है, उसी हिसाब से लगाना है। ये देखिए ये हो गया आपका यूएसबी कहाँ? ये जो फ्रंट कैबिनेट का फ्रंट में जो यूएसबी है उसी का कनेक्शन यहाँ पे दे रहे हैं। यहाँ ये कनेक्शन लगा हुआ रहेगा तो फ्रंट में कैबिनेट का फ्रंट में जो यूएसबी का ऑप्शन दिया है वो काम करेगा। उसी तरह का ऑडियो भी हम लोग वही किए हैं। जो फ्रंट का जो ऑडियो है वही कनेक्ट हुआ मदरबोर्ड में। उसको इधर से कनेक्ट कर दीजिए। कनेक्ट कर दिए। आप क्या करना है, आप पावर देना है। देखिए SMPS का जो पावर ये आपका SSD या हार्ड डिस्क आप जो भी लगाएंगे उसमें लगेगा। तो आप SSD में इस पर लगा दीजिए। देखिए इसका जो घाट है ये देख लीजिएगा कैसे करके इसमें है। तो आप देख के समझ में आ जाएगा आप लोग को कि इसको कैसे लगाना है। तो ये घाट में इसको ऐसा करके प्रेस करके उसका अंदर कर दीजिए। ये होगी आपका पावर। ये हार्ड डिस्क को इससे आपको पावर जा रहा। और क्या चाहिए? और डेटा चाहिए। डेटा केबल, ये है आपका डेटा केबल। हार्ड डिस्क का ये डेटा केबल आप इधर लगाइए। लगा के मदरबोर्ड का साथ इसको कनेक्ट कर दीजिए। मदरबोर्ड में देखिए SATA पोर्ट 0 1 2 3 4 होगा। तो 0 में लगाइएगा। आप किसी में भी लगा सकते हैं, मगर लगाना है 0 में। 0 में लगाने से क्या हार्ड डिस्क फास्ट बूट करेगा 0 SATA पोर्ट को। तो उसी से आपका मशीन बूट होगा। अगर 1 2 में भी लगाइएगा तो कोई असुविधा नहीं है। अब इसको थोड़ा ड्रेसिंग कर लेते हैं। क्या तार इधर उधर रहेगा तो फैन में लग सकता है। प्रोसेसर फैन में लगेगा तो फैन अगर बंद हो जाएगा तो आपका मशीन भी ऑफ हो जाएगा। तो इसके वजह से इसको बढ़िया से ड्रेसिंग कर लेते हैं। ड्रेसिंग करके इसको हम लोग देखिए मशीन असेंबल हो गया, बढ़िया तरीके से हो गया। केबल वगैरह सब एक बार चेक कर लीजिएगा, कोई फैन से सट तो नहीं रहा। सटने से थोड़ा दिक्कत आएगा। चलिए इसका जो कवर है इसको बंद कर देते हैं।
ये हो गया। अब इसका जो केबल, पावर केबल जो है, पावर केबल लगा दिए। इसका VGA केबल है ये VGA केबल इसमें देख लीजिए। ये जो VGA केबल है, ये VGA केबल में VGA केबल लगा देते हैं। एक इधर लगेगा CPU में और एक जाके मॉनिटर के पीछे लगेगा। ये आपका माउस और कीबोर्ड का केबल है, एक ये माउस का और ये कीबोर्ड का केबल इधर घुस गया। बस आपका मशीन रेडी हो गया। फ्रेंड, बहुत ही आसान है एक PC असेंबल करना, आप घर में कर सकते हैं। अगर कुछ डर लगता है तो पहले ख़राब मशीन ही खोल के उसी को असेंबल करके देखिए, फिर आप नया मशीन में ट्राई कीजिए। अगर कुछ प्रॉब्लम होता है तो कमेंट में हमको बोलिए कि आपको क्या इशू आ रहा है। जितना हो सके हम सॉल्व करने का कोशिश करेंगे। चलिए कनेक्शन करके देख लेते हैं कि डिस्प्ले आ रहा कि नहीं आ रहा। चलिए ऑन करते हैं। जैसे ऑन किए, देखिए यहाँ पे ब्लू कलर का LED जल गया, इसका मतलब मशीन ऑन हो गया। देखिए डिस्प्ले, हाँ डिस्प्ले आ गया, मतलब आपका PC सही तरीके से असेंबल हो गया। फ्रेंड्स, ऐसी नई वीडियो पाने के लिए मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।